हर दिन से यहाँ आतंक का माहौल बनाया गया है। एक बहन अपने कपड़े दिखा रही थी जिसका ब्लाउज फटा हुआ है। क्या वहाँ पर महिला पुलिस थी? क्या महिला को घर में घुस करके कपड़े फाड़ने का अधिकार है? सिविल लाइन्स विधानसभा क्षेत्र में 600 से ज्यादा रोहिंग्या और बांग्लादेशी निवास करते हों, वहां पर उनके खिलाफ तो कार्रवाई नहीं हो रही है, बल्कि उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है जो मोदी जी की जय लगाते रहते हैं।